Hello everyone. In unit number 10, the S block elements में हमने अभी तक जो एक्सरसाइज थी वो यहाँ पे जो एनसीईआरटी की एक्सरसाइज में हमने क्वेश्चन नंबर 1 to 17 और उसके पहले हमने एनसीईआरटी के इंटेक्स सोल्ड क्वेश्चंस जो 1 से 5 थे वो हमने खत्म किए थे. अभी आज हम फिर वी स्टार्ट विथ continue portions about question number 18 and onwards, right? So, in question number 18, describe two important uses of the following: caustic soda, sodium carbonate, and quicklime. So, we know that the caustic soda is used for shop, paper, artificial silk, in petroleum refining, purification of bauxites. It is also used in textile industries for mercerizing cotton fabrics. While in case of sodium carbonate is used for water softening, laundering and cleaning. It is used in manufacturing of glass, shop, borax and in paper, paints and textile industries. In third quicklime, it is used in the manufacture of sodium carbonate from caustic soda. It is employed in the purification of sugar as well as the manufacture of dyestuffs. उसके बाद का हमें यहाँ पे दिया गया है कि draw the structure of BCl2 in vapor phase. Vapor phase में हमें मालूम है कि वो dimer form में ही होते हैं. So it exists as a chloro bridge dimer. तो वो BCl2 का तो हमने जो figure है वो भी मैंने वहाँ पे बताया था. और in solid states BCl2 has a polymeric structure with a chloro bridges, right? यहाँ पे भी chloro bridges है लेकिन ये dimer है. तो यहाँ पे पॉलीमेरिक ये जो पॉलीमर है पूरा यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है. ये जो बॉन्ड एंगल है 82 है, 95 है. बॉन्ड लेंथ दोनों के बीच की जो बेरिलियम के बीच की है वो 263 पाइकोमीटर है. नेक्स्ट हमें यहाँ पे जो क्वेश्चंस दिया गया है वो है द हाइड्रोक्साइड्स एंड कार्बोनेट्स ऑफ सोडियम एंड पोटेशियम आर इजिली सोल्यूबल इन वॉटर वाइल द कॉरस्पॉन्डिंग सोल्ट्स ऑफ मैग्नेशियम एंड कैल्शियम आर sparingly soluble in water. देखिए आपको यह water solubility की बात यहाँ पे दी है तो आपको कैलेटाइस एंथैल्पी और हाइड्रेशन एंथैल्पी के बारे में यहाँ पे हमें कॉमेंट करनी पड़ेगी, राइट? सो ड्यू टू द लार्जर साइज ऑफ सोडियम एंड पोटेशियम कंपेयर टू दैट ऑफ मैग्नेशियम एंड कैल्शियम द लेटाइस एनर्जी ऑफ हाइड्रोक्साइड एंड कार्बोनाइट ऑफ सोडियम एंड पोटेशियम आर मच लोअर देन दोज ऑफ द हाइड्रोक्साइड्स एंड कार्बोनेट्स ऑफ मैग्नेशियम एंड कैल्शियम. एज अ रिजल्ट द हाइड्रोक्साइड ऑफ सोडियम एंड पोटेशियम आर इजिली सोल्यूबल इन वॉटर वाइल द कॉरस्पॉन्डिंग सोल्ट ऑफ मैग्नेशियम एंड कैल्शियम आर स्पेरिंगली सोल्यूबल इन वॉटर. तो यहाँ पे यही कॉन्सेप्ट लेटाइस एनर्जी का यहाँ पे हमें लगाया हुआ है. सोडियम पोटेशियम की साइज लार्जर होने की वजह से मैग्नेशियम कैल्शियम से वो लार्जर है. सो सोडियम पोटेशियम की जो लेटाइस एनर्जी है वो कम है. कम होने की वजह से उसकी हाइड्रेशन एंथैल्पी ज्यादा होने की वजह से वो पानी में सोल्यूबल हो रहे हैं. नेक्स्ट हमें यहाँ पे दिया गया है कि डिस्क्राइब द इम्पोर्टेंस ऑफ द फॉलोइंग. जैसे हमने यहाँ पे दिया हुआ है लाइमस्टोन, सीमेंट और प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में यहाँ पे हमें बात दिखानी पड़ेगी. तो लाइमस्टोन के लिए भी हमें मालूम है कि विच इज स्पेशली प्रेसिपिटेड कैल्शियम कार्बोनेट इज एक्सटेंसिवली यूज्ड इन द मैन्युफैक्चर ऑफ high quality paper and it's also used as an antacids, mild abrasive in toothpaste, a constituent of chewing gum and as a filler in cosmetics. Cement mein hai to hume malum hai it's an important building material. It is used in concrete and reinforced concrete jisko hum RCC bhi bolte hai, in plastering and in the construction of bridges, dams and buildings. Plaster of Paris it is extensively used in the building industries as well is in plaster. It is used in dentistry, in ornamental work and for taking the cast of statues and busts. It is also used for immobilizing the affected part of the organ where there is bone fracture or sprain. Next mein diya gaya hai 22 mein, why are lithium salts commonly hydrated and those of the other alkali metal ion usually anhydrous, right? तो ये कुछ हमें यहाँ पे ऐसा questions दिया हुआ है कि हमें मालूम है कि due to the smallest size among all alkali metals, lithium can polarize water molecule more easily than the other alkali metal ions.
So it's get attached to lithium salts as a water of crystallization, जैसे LiCl2 into 2H2O. बाकी के में साइज बढ़ने की वजह से वो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि दूसरे जो कंपाउंड है वो एनहाइड्रस हो गए हैं. Why are lithium salts common? Why is lithium fluoride almost insoluble in water, while in the case of lithium chloride soluble not only in water but also in acetone? कैसे कैसे questions यहाँ पे दिए गए हैं, आपको समझ में आना चाहिए कि difference in lattice energy and hydration energy of LiCl. मैंने उस दिन भी आपको बहुत अच्छी तरह से डेटा, मैंने दो lectures हैलाइड के लिए ही रखे थे वहां पे. तो LiCl इज हायर, जैसे -31 किलो जूल पर मोल है, और LiF में वो जो डिफरेंस है वो -14 किलो जूल पर मोल है. सो LiF इज स्पेरिंगली सोल्यूबल इन वाटर बट LiCl इज सोल्यूबल. इन नट सेल वी कैन से दैट LiF इज ऑलमोस्ट इनसोल्यूबल इन वाटर बिकॉज ऑफ मच लेटाइस एनर्जी देन दैट ऑफ लिथियम क्लोराइड. दूसरा है Li प्लस आयन कैन पोलराइज बिगर क्लोराइड आयन मोर इजिली देन द स्मॉलेस्ट F आयन. So, as a, according to Fajan's rule, LiCl has a more covalent character than LiF and hence it is soluble in organic solvents like acetone. फिर हमें यहां पे पूछा गया है कि explain the significance of sodium, potassium, magnesium and calcium in biological fluids. जो जो importance था हमारा, कि जो importance of हमने देखा था कि पहले sodium pump का, potassium pump का, उसी तरह से हमने जो कैल्शियम का और मैग्नीशियम के लिए जो हमारे फ्लूइड्स में वो किस तरह से काम कर रहे हैं, मैंने आपको बोला था कि ऑल एंजाइम्स दैट यूटिलाइज एटीपी इन फॉस्फेट ट्रांसफर रिक्वायर मैग्नीशियम एज द कोफैक्टर, और जो बॉडी का कैल्शियम है वो भी उसके लिए भी. सो इट्स इम्पोर्टेंट, प्ले अ इम्पोर्टेंट रोल्स इन द न्यूरोमस्कुलर फंक्शंस में, या इंटरन्यूरोनल ट्रांसमिशन में, या सेल मेम्ब्रेन इंटीग्रिटी में, ब्लड कोएगुलेशन. तो ये सब कुछ वो है, वो हमने आगे समझाया हुआ है. व्हाट हैपेंस व्हेन सोडियम मेटल इज ड्रॉप्ड इन वाटर. तो हमें मालूम है कि वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन करेगा और कैच फायर, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन हाईली इन्फ्लेमेबल गैस है, वो निकल जाएगा. Na2O सोडियम मेटल इज हीटेड इन फ्री सप्लाई, जैसे पूरी सप्लाई दी हुई है तो वो सोडियम ऑक्साइड में, अगर वो उसको फिर से, ये सोडियम ऑक्साइड है वो फिर से फर्दर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके सोडियम पेरोक्साइड में चला जाएगा. इट्स सोडियम पेरोक्साइड डिजोल्व इन वाटर, सोडियम पेरोक्साइड को पानी में डालेंगे तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड को वो रिलीज कर देगा. 26 नंबर में हमें पूछा गया है कि कॉमेंट ऑन ईच ऑफ द फॉलोइंग ऑब्जर्वेशंस. द मोबिलिटी ऑफ अल्कली मेटल्स आयन इन एक्वियस सॉल्यूशन आर, मोबिलिटी में तो जितना बड़ा हो सकता है आयन्स यानी कैटाइन्स, राइट. स्मॉलर द साइज ऑफ द आयन में क्या होता है कि मोर हाईली इट इज हाइड्रेटेड एंड गैस एंड हेंस ग्रेटर इज द मास ऑफ द हाइड्रेटेड आयन. और स्मॉलर होने की वजह से उसकी आयोनिक मोबिलिटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी बिकॉज द एक्सटेंट ऑफ हाइड्रेशन डिक्रीजिंग. तो इस तरह से ये ऑर्डर दिया हुआ है. नंबर टू, लिथियम इज द ओनली अल्कली मेटल विच फॉर्म्स नाइट्राइड डायरेक्टली. सो बिकॉज ऑफ द डायगोनल रिलेशनशिप ऑफ लिथियम एंड मैग्नीशियम फॉर्म्स अ नाइट्राइड. जैसे मैंने आपको बताया था कि डायगोनल रिलेशनशिप होने की वजह से, तो डायगोनल रिलेशनशिप के क्या था, मैंने आपको पहले भी बताया था कि उसकी एटॉमिक साइज है और चार्ज और रेशियो का जो रेशियो था वो चार्ज मींस चार्ज और एटॉमिक साइज का, तो उसकी वजह से वो नाइट्राइड के साथ यहाँ पे रिएक्ट हो पा रहा है. तीसरा क्वेश्चन जो यहाँ पे हमें पूछा गया है 26 नंबर में, जो तीसरा क्वेश्चन हमें पूछा गया है वो कुछ इस तरह से है कि ई स्टैंडर्ड ऑफ एम प्लस टू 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 इलेक्ट्रॉन एम, वेदर एम इज इक्वल टू कैल्शियम स्ट्रोंशियम और बेरियम इज नियरली कॉन्स्टेंट. यानी कैल्शियम स्ट्रोंशियम और बेरियम के लिए क्यों ये कॉन्स्टेंट होते हैं. तो हमें मालूम है कि ई स्टैंडर्ड ऑफ एनी एम प्लस टू टू एम यानी रिडक्शन पोटेंशियल की बात यहाँ पे हो रही है, वो तीन फैक्टर पे काम कर रहे हैं, एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन, दूसरा आयोनाइजेशन एंथैल्पी और तीसरा हाइड्रेशन एंथैल्पी है. जो कभी अभी हम कंबाइंड इफेक्ट देखेंगे तीनों फैक्टर की, तो वो नियर अबाउट ही होती है इस तीनों केस में. इस तरह से उसके जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है दे आर नियरली कॉन्स्टेंट. 27 नंबर का जो क्वेश्चन हमें यहाँ पे पूछा गया है वो इस तरह से है कि स्टेट इज एस टू वाई सोल्यूशन ऑफ एन ए टू सीओ थ्री इज द अल्कलाइन. तो हमें मालूम है कि Na2CO3 किसमें से बना हुआ सॉल्ट है, इज अ वीक एसिड कार्बोनिक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस NaOH से बना हुआ सॉल्ट है.
तो जैसे मैं उसको हाइड्रोलिसिस करूंगा तो वो NaOH और H2CO3 ही बनाएगा, और हमें मालूम है कि इसमें स्ट्रॉन्ग NaOH है तो उसका नेचर ही बताएगा, सो इट्स अल्कलाइन इन नेचर। दूसरा मुझे यहाँ पे पूछा गया है कि अल्कली मेटल्स आर प्रिपेयर्ड बाय इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ देयर फ्यूज्ड क्लोराइड। देखिए, जैसे फ्यूज्ड ही क्यों होना चाहिए, क्योंकि जैसे मैं एक्वियस डालूंगा तो अल्कली मेटल्स का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो ज्यादा है, तो उसका रिडक्शन नहीं हो पाएगा, राइट? सो डिस्चार्ज पोटेंशियल ऑफ अल्कली मेटल्स इज मच हायर देन दैट ऑफ द हाइड्रोजन। सो व्हेन द एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ एनी अल्कली मेटल क्लोराइड इज सब्जेक्टेड टू इलेक्ट्रोलिसिस, सो H2 इंस्टेड ऑफ द अल्कली मेटल इज प्रोड्यूस एट द कैथोड, तो उसको पानी को चांस मिलेगा और पानी का जो कैथोड पे रिडक्शन होके वो हाइड्रोजन गैस निकाल देगा। सो देयरफॉर प्रिपेयर अल्कली मेटल्स इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ देयर फ्यूज्ड क्लोराइड्स इज कैरिड आउट, या मोल्टन पोजीशन में हम उसको बोल सकते हैं। तीसरा यहां पे हमें दिया गया है कि सोडियम इज फाउंड टू बी मोर यूजफुल देन पोटेशियम, तो सोडियम है तो सोडियम आयन्स आर फाउंड प्राइमरली इन द ब्लड प्लाज्मा एंड इन द इंटरस्टियल फ्लूइड विच सराउंड्स द सेल्स विद पोटेशियम आयन्स आर प्रेजेंट विद इन द सेल फ्लूइड्स। समझ में आ गया? सोडियम है वो मोर यूजफुल है पोटेशियम से, लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा कि सोडियम आयन हेल्प्स इन ट्रांसमिशन ऑफ नर्व सिग्नल इन रेगुलेटिंग द फ्लो ऑफ वाटर अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन एंड द ट्रांसपोर्ट ऑफ सुगर्स एंड एम्यूनो एसिड्स इन टू सेल्स, सो सोडियम इज फाउंड टू बी मोर यूजफुल देन द पोटेशियम। क्वेश्चन नंबर 28 में हमें दिया गया है कि राइट द बैलेंस इक्वेशंस फॉर द रिएक्शंस बिटवीन पेरोक्साइड एंड वाटर, तो पेरोक्साइड को पानी में डालेंगे तो H2O2 निकलेगा, सुपर ऑक्साइड को पानी में डालेंगे तो भी H2O2 और फर्दर ऑक्सीजन निकल जाएगा, और Na2 और CO2 क्योंकि ये एसिडिक बेसिक ऑक्साइड है, ये एसिडिक है तो वो सॉल्ट का Na2CO3 का फॉर्मेशन करेगा। 29 में पूछा गया है कि हाउ वुड यू एक्सप्लेन BeO इज इनसोल्यूबल बट BeSO4 इज सोल्यूबल इन वॉटर, तो BeO को क्यों इनसोल्यूबल दिया हुआ है और BeSO4 को क्यों सोल्यूबल इन वॉटर है, तो मैंने आपको बोला था बिकॉज इट देखिए दोनों में बेरिलियम ही है तो स्मॉलर साइज है, उसकी हायर आयोनाइजेशन एंथैल्पी है और इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने की वजह से BeO का जो कंपाउंड हम देख रहे हैं वो कोवेलेंट है, तो कोवेलेंट कंपाउंड होने की वजह से वो इनसोल्यूबल इन वाटर है। लेकिन जो BeSO4 है वो आयोनिक है क्योंकि बिकॉज ऑफ द स्मॉल साइज ऑफ Be+2 आयन द हाइड्रेशन एनर्जी ऑफ BeSO4 की है, क्योंकि SO4-2 की साइज ज्यादा होने की वजह से उसकी लेटाइस एंथैल्पी कम हो रही है और हाइड्रेशन बढ़ रही है, दैट्स द पॉइंट दैट BeSO4 इज हाईली सोल्यूबल इन वाटर। तीसरा में दिया गया है कि लिथियम आयोडाइड है, सॉरी BaO इज सोल्यूबल बट BeSO4 इज इनसोल्यूबल इन वाटर। अभी ये बेरियम और बेरियम सल्फेट के बारे में बात समझाई है, तो हमें मालूम है कि बेरियम ऑक्साइड, क्योंकि ये बेरिलियम का था, ये बेरियम, बेरियम में दोनों में Be+2 ही है, सो बोथ आर आयोनिक कंपाउंड्स, लेकिन यहाँ पे साइज O-2 की कम है विच इज स्मॉलर देन द SO4-2, तो ये कम होने की वजह से जैसे ये बिगर आयन होते हैं, तो बिगर आयन क्या होता है, विच इज स्टेबिलाईज अ बिगर कैटायन, मोर देन अ स्मॉलर एनायन स्टेबिलाईज अ बिगर कैटायन, तो उसकी लेटाइस एनर्जी जो होती है और BeO की वो कम हो जा रही है, इसकी वजह से वो सॉल्यूबल है लेकिन BeSO4 विच इज इनसॉल्यूबल इन वाटर। तीसरा में यहां पे दिया गया है कि लिथियम आयोडाइड इज मोर सॉल्यूबल देन पोटेशियम आयोडाइड इन इथेनॉल, सो हमें मालूम है कि लिथियम इज मच स्मॉलर देन पोटेशियम, लिथियम की साइज तो पोटेशियम से कम ही है, तो फजान्स रूल क्या दिखा रहा है कि LiA है वो बिगर आयोडीन को ज्यादा पोलराइज करेगा कंपेयर टू K+, तो लिथियम आयोडाइड में कोवेलेंट नेचर आ जाएगा और पोटेशियम आयोडाइड में आयोनिक नेचर है, सो इसलिए लिथियम आयोडाइड की जो बात यहां पे समझाई गई है विच इज मोर सोल्यूबल इन ऑर्गेनिक सोलवेंट्स लाइक इथेनॉल। 30 में हमें दिया गया है कि विच ऑफ द अल्कली मेटल इज हैविंग अ लीस्ट मेल्टिंग पॉइंट, मैंने आपको तभी भी बोला था कि जैसे जैसे साइज मेटल की बढ़ती जा रही है स्ट्रेंथ ऑफ द मेटालिक बॉन्ड वो डिक्रीज हो जाएगा, सो मेल्टिंग पॉइंट पे डिक्रीज हो जाएगा, तो सीजियम का जो साइज है वो ज्यादा होने की वजह से उसका मेल्टिंग पॉइंट लोवेस्ट होना चाहिए। नेक्स्ट मुझे पूछा गया है कि विच ऑफ द फॉलोइंग अल्कली मेटल्स गिव हाइड्रेटेड सॉल्ट, तो सबसे छोटा वाला है लिथियम ये चारों में, तो जैसे छोटा होगा तो उसका हाईएस्ट चार्ज डेंसिटी है,
So they attract water molecules more strongly than the any other alkali metal cation. तो हमारा आंसर ए लिथियम हो जाएगा. 32 में हमें दिया गया है कि थर्मली द मोस्ट स्टेबल अल्कलाइन अर्थ मेटल कार्बोनेट्स इज, जैसे वो कार्बोनेट्स के बारे में बात की है और स्टेबिलिटी के बारे में बात की है, तो हमें मालूम था, मैंने आपको तभी भी बोला था कि अल्कलाइन अर्थ फैमिली में जैसे जैसे हम नीचे चले जाएंगे, तो मैंने अब कार्बोनेट का भी बोला था, सल्फेट का भी बोला था, क्योंकि क्या होता है कि जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं तो उसका जो इलेक्ट्रोपोजिटिव कैरेक्टर होता है, राइट, जैसे दो इलेक्ट्रॉन देने की जो प्रोसेस है वो इंक्रीज हो जाएगी. दूसरी भाषा में हम इस तरह से भी बोल सकते हैं कि उसकी बेसिसिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड भी इंक्रीज हो जाएगी और थर्मल स्टेबिलिटी भी इंक्रीज हो जाएगी. इसकी वजह से BaCO3 इज मोस्ट स्टेबल कंपाउंड. तो BaCO3 में आंसर आ सकता है. तो ये जो 32 क्वेश्चंस मेरी एक्सरसाइज जो हमारे एस ब्लॉक एलिमेंट्स का जो एक्सरसाइज था, तो वहां पे हमने दिया हुआ है. अभी नेक्स्ट जो आपकी बुक में भी नहीं होगा, लेकिन मैं हर बार अपना एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर, जो एनसीईआरटी द्वारा दिया गया एक और रेफरेंस है, उसको हम एग्जाम्पलर बोलते हैं. तो एग्जाम्पलर में अभी हम शुरू करेंगे अपनी जर्नी और इसका सॉल्यूशंस के बारे में हम आगे बढ़ेंगे. एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर जो सॉल्यूशन से भी स्टार्ट्स विद सम एमसीक्यूज. यहाँ पे दो टाइप की एमसीक्यूज ज्यादातर एग्जाम्पलर में आपको देखने को मिलेगी, वन करेक्ट आंसर एंड मोर देन वन करेक्ट आंसर. अभी जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमें दिए हुए हैं वो वन करेक्ट आंसर के लिए दिए हुए हैं. तो हम शुरू करेंगे द अल्कली मेटल्स आर लो मेल्टिंग पॉइंट, राइट. Which of the following alkali metals is expected to melt if the room temperature rise to 30 degree? मैंने अभी आपको बोला था, अभी ही शुरू किया था कि मेल्टिंग पॉइंट जैसे जैसे ग्रुप में हमें नीचे चले जाएंगे तो उसका जो साइज ज्यादा होने की वजह से जो मेटालिक बॉन्डिंग का जो फोर्सेस है वो कम हो जाएगा, तो उससे सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट डाउन होके वो 30 डिग्री में, यानी 302 केल्विन में उसका मेल्टिंग पॉइंट मुझे यहाँ पे मिल रहा है. यानी हमारा आंसर क्या आएगा, डेली सीजियम, राइट. दूसरा मुझे यहाँ पे दिया हुआ है कि अल्कली मेटल्स है, सो अल्कली मेटल्स रिएक्ट विथ वाटर विगरसली टू फॉर्म हाइड्रोक्साइड एंड डाई हाइड्रोजन. क्या बोल रहे हैं, फिर से आप देख रही है, जो भी अल्कली मेटल्स होती है वो वाटर के साथ विगरसली वर्क करके हाइड्रोक्साइड और एंड डाई हाइड्रोजन को रिलीज कर देंगी. बट विच ऑफ द फॉलोइंग अल्कली मेटल्स रिएक्ट विथ वाटर लीस्ट विगरसली. तो जितना जो लिथियम हमें मालूम ही है आंसर क्यों है, क्योंकि लिथियम की हाई एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन है. सो द रिएक्शंस बिटवीन लिथियम एंड वाटर इज हाईली एक्सोथर्मिक, बट द एनर्जी इवॉल्व इज कंज्यूम इन फ्यूजन वेपोराइजेशन एंड आयोनाइजेशन. एज ए रिजल्ट रिएक्शन विथ वाटर प्रोसीड्स स्लोली. यहाँ पे रिएक्शन नहीं हो पा रहा है, लिथियम के साथ पानी का होल मोलिक्यूल जुड़ पा रहा है, लेकिन जो रिएक्शंस करके उसको हाइड्रोक्साइड और डाई हाइड्रोजन में वो कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं. तीसरा हम देख रहे हैं वहां पे दिया हुआ है द रिड्यूसिंग पावर जो हमें दिया है वो मेटल्स डिपेंड्स अपॉन द वेरियस फैक्टर. सजेस्ट द फैक्टर विच मेक्स लिथियम द स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट इन द एक्वियस सॉल्यूशन. जो रिड्यूसिंग पावर हमें मेटल्स के दिया हुआ है तो हमें मालूम है कि अलग अलग फैक्टर पे काम कर रहे हैं, तो आपको ये फैक्टर बताना होगा कि लिथियम का कि वो क्यों स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट. तो उसका हाइड्रेशन एंथैल्पी ही वो रीजन यहाँ पे चल रहा है, क्योंकि हाइड्रेशन एंथैल्पी ही एक ऐसा मेजरमेंट है कि टेंडेंसी ऑफ एन एलिमेंट टू लूज इलेक्ट्रॉन इन एक्वियस सॉल्यूशन. तो जितनी हायर नेगेटिव वैल्यू होगी, सो ग्रेटर इज द एबिलिटी टू लूज इलेक्ट्रॉन एंड स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग कैरेक्टर इन द एक्वियस सॉल्यूशन. फिर मुझे यहाँ पे दिया हुआ है मेटल कार्बोनेट्स मुझे यहाँ पे दिए हुए हैं. आप देख रहे हैं कि अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के दिए हुए हैं, सो डीकम्पोज ऑन हीटिंग टू गिव मेटल ऑक्साइड्स एंड कार्बन डाइऑक्साइड. विच ऑफ द मेटल कार्बोनेट इज मोस्ट स्टेबल थर्मली, राइट. फिर से जो भी हमें मालूम है कि स्टेबिलिटी, अभी हमने अभी बोला था ना कि अल्कलाइन में जैसे जैसे हम नीचे चले जाएंगे तो उसकी जो कार्बोनेट की स्टेबिलिटी है वो बढ़ती जाएगी, क्योंकि थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ जो MCO3 होते हैं ग्रुप 2 के, राइट. तो वो जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे तो M की साइज बढ़ने की वजह से BaO इज लीस्ट स्टेबल एंड BaCO3 इज मोस्ट स्टेबल हो जाएगा. क्लियर.
फिफ्थ में हमें पूछा गया है कि विच ऑफ द कार्बोनेट्स गिवन बिलो इज अनस्टेबल इन एयर एंड इज कैप्ट इन कार्बन डाइऑक्साइड एटमोस्फियर टू अवॉइड डीकम्पोजिशन। यानी जो हमें कार्बोनेट यहाँ पे दिए हुए है उसमें से अनस्टेबल कौन सा है, तो फर्स्ट वाला ही अनस्टेबल है, BeCO3 स्टेबल ओनली इन द एटमोस्फियर ऑफ CO2, इट इज अनस्टेबल ड्यू टू द स्ट्रॉन्ग पोलराइजिंग इफेक्ट ऑफ स्मॉल आयन ऑफ Be+2 आयन। सिक्स्थ हमें दिया गया है मेटल्स फ्रॉम बेसिक हाइड्रोक्साइड्स, विच ऑफ द फॉलोइंग मेटल हाइड्रोक्साइड इज द लीस्ट बेसिक। देखिए जो हमारा बेसिक हाइड्रोक्साइड्स है उसमें से कम लीस्ट बेसिक कौन होगा, तो आप देखेंगे पूरी सीरीज में मैग्नीशियम का, क्योंकि जो बेसिक कैरेक्टर जो भी हाइड्रोक्साइड का होता है जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे चले जाते हैं तो साइज ऑफ मेटल इंक्रीज होने की वजह से राइट तो उसकी जो सॉल्युबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड है वो इंक्रीज हो जाएगी, तो बेरिलियम और मैग्नीशियम की बिल्कुल कम होती है, यहां पे ऑप्शन में मैग्नीशियम ही हमें दिया हुआ है। फिर नेक्स्ट हम देखेंगे सम ऑफ द ग्रुप टू मेटल हैलाइड्स, जैसे ग्रुप दो में जो भी हमें हैलाइड्स दिए हुए हैं दे आर कोवेलेंट हमें मालूम है एंड सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स। अमोंग द फॉलोइंग मेटल हैलाइड्स द वन विच इज सॉल्युबल इन इथेनॉल, देखिए BeCl2 क्या होता है कि BeCl2 आप देखेंगे तो हैज अ कोवेलेंट कैरेक्टर बिकॉज ऑफ द स्मॉल साइज एंड हाई इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, सो बीइंग कोवेलेंट इन नेचर इट इज डिसॉल्व इन इथेनॉल। यहाँ पे आंसर गलत है, ये आपको यहाँ पे आंसर होना चाहिए ए BeCl2 राइट। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे दिया हुआ है कि द ऑर्डर, देखिए आप यहाँ पे द ऑर्डर ऑफ द डिक्रीजिंग आयोनाइजेशन एंथैल्पी इन द अल्कली मेटल, आपको आयोनाइजेशन एंथैल्पी का डिक्रीजिंग ऑर्डर है, तो हम जैसे जैसे आप देखेंगे लिथियम सोडियम पोटेशियम रुबिडियम जाएंगे तो एटम का साइज बढ़ेगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीज हो जाएगा और आयोनाइजेशन एंथैल्पी भी डिक्रीज हो जाएगी, सो आयोनाइजेशन एंथैल्पी इज डिक्रीजिंग। नेक्स्ट है द सॉल्युबिलिटी ऑफ मेटल हैलाइड्स डिपेंड्स ऑन देयर नेचर, लैटाइस एंथैल्पी एंड हाइड्रेशन एंथैल्पी ऑफ द इंडिविजुअल आयंस, ये तो हमें सभी को मालूम है। अमोंगस्ट फ्लोराइड्स ऑफ अल्कली मेटल्स द लोवेस्ट सॉल्युबिलिटी ऑफ लिथियम फ्लोराइड इन वाटर इज ड्यू टू व्हाट, तो हमें मालूम है कि सॉल्युबिलिटी जो भी मेटल हैलाइड्स की पानी में होती है उसकी दो वजह होती है, लोअर लैटाइस एंथैल्पी एंड हाई हाइड्रेशन एंथैल्पी। लेकिन लिथियम फ्लोराइड की जो लोवेस्ट सॉल्युबिलिटी का जो रीजन है उसकी, क्योंकि उसकी साइज लिथियम की बिल्कुल कम होने की वजह से उसकी लैटाइस एंथैल्पी क्या है, बहुत बढ़िया है, तो हाई लैटाइस एंथैल्पी उसमें हम आंसर लगा सकते हैं। जो नंबर 10 में हमें पूछा गया है कि एम्फोटेरिक हाइड्रोक्साइड्स, एम्फोटेरिक यानी दोनों तरह से बिहेव कर सकता है, विच बोथ अल्कली विच रिएक्ट्स विथ बोथ अल्कलीज एंड एसिड्स, तो विच ऑफ द फॉलोइंग ग्रुप टू मेटल हाइड्रोक्साइड्स इज सोल्यूबल इन सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो वो तो बेरिलियम है और उसका डायगोनल रिलेशन भी हमें मालूम है एल्यूमिनियम के साथ चलता है, तो बेरिलियम या और एल्यूमिनियम दोनों के हाइड्रोक्साइड, लेकिन यहां तो हमें स्पेशली ग्रुप टू के बारे में ही दिखाया हुआ है, तो बेरिलियम हाइड्रोक्साइड है तो वो दोनों के साथ HCl के साथ भी रिएक्ट कर पा रहा है और NaOH के साथ भी रिएक्ट कर पा रहा है। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे पूछा गया है कि इन द सिंथेसिस ऑफ सोडियम कार्बोनेट, मुझे Na2CO3 बनाना है, सो द रिकवरी ऑफ एमोनिया इज डन बाय ट्रीटिंग NH4Cl एंड विथ CaOH ट्वाइस, द बाय प्रोडक्ट ऑब्टेन, तो हमें मालूम है सभी कुछ खर्च हो जाता है, सिर्फ CaCl2 ही ऐसा कंपाउंड है वो मुझे मिलता है एज ए बाय प्रोडक्ट में, तो इन सोल्वे एमोनिया जो सोडा प्रोसेस है तो हमने मालूम था कि पहले हमें जो अमोनिया है कार्बन डाइऑक्साइड है H2O CO2 के साथ हम रिएक्शंस कराएंगे तो पहले अमोनियम बाइकार्बोनेट में चला जाएगा, वो अमोनियम बाइकार्बोनेट ब्राइन के साथ रिएक्शंस करके NaHCO3 यानी सोडियम बाइकार्बोनेट में चला जाएगा राइट, फिर वो सोडियम उसको हीट करेंगे तो सोडियम कार्बोनेट में चला जाएगा और एमोनिया जो यहाँ पे रिकवर्ड होगा फ्रॉम जैसे यहाँ पे अमोनियम बाइकार्बोनेट है तो वो एमोनिया को क्या कर देगा,
वो यहां से रिकवर फ्रॉम NH4FCO3 एंड NH4Cl एंड इन दिस प्रोसेस CaCl2 इज फॉर्मड. जो एमोनियम बाइकार्बोनेट को मैंने हीट दी हुई है तो उससे तो एमोनिया H2 और CO2 में से एमोनिया मुझे मिल गया है, वो जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका भी मैंने यूज कर लिया है, तो सिर्फ एक ही यहाँ पे बच रहा है, वो है कैल्शियम क्लोराइड. तो कैल्शियम क्लोराइड वहां पे होगा बाय प्रोडक्ट पे. नंबर 12 में हमें पूछा गया है कि व्हेन सोडियम इज डिसॉल्व्ड इन लिक्विड अमोनिया अ सॉल्यूशन ऑफ डीप ब्लू कलर्ड इज ऑब्टेन. द कलर ऑफ द सॉल्यूशन हमें मालूम है एमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन की वजह से ही तो यह कलर है, क्योंकि उसने वो जो एब्जॉर्बिंग रेड वेवलेंथ जो उसने विजिबल रीजन में से ली हुई है एंड ट्रांसमिटेड इनटू ब्लू कलर में हो जाती है. नंबर 13 हमें यहां पे पूछा गया है कि बाय एडिंग जिप्सम टू सीमेंट. जिप्सम का क्या काम था हमें मालूम था, सेटिंग टाइम ऑफ सीमेंट इंक्रीजिंग, राइट. तो वो इंक्रीजिंग करता है जिससे इट गेट्स हार्डनड, तो वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस से वो सेटिंग करता है, तो वो बी आंसर आ जाएगा. डेड बर्न्ड प्लास्टर, हमें मालूम है CaSO4 × 1/2 H2O को हम क्या बोलेंगे, कैल्शियम सल्फेट हेमी हाइड्रेट, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस के, लेकिन ये पानी ही निकल जाएगा तो वो डेड बर्न्ड प्लास्टर में चला जाएगा, राइट. नेक्स्ट वन इज द 15th नंबर, सस्पेंशन ऑफ स्लेक लैम्प इन वॉटर. तो हमें मालूम है सस्पेंशन ऑफ स्लेक लैम्प इन वॉटर इज नोन एज अ मिल्क ऑफ लाइम, क्योंकि जो स्लैक्ड लाइम होते हैं CaOH2 विच इज स्पेरिंगली सोल्यूबल इन वॉटर, सो इट गिव्स अ वाइट सस्पेंशन इन वॉटर व्हेन कैल्शियम ऑक्साइड इज डीप्ड और सॉक्ड इन वॉटर, सो द रिएक्शन इज हाईली एक्सोथर्मिक, सो वाइट सस्पेंशन इज कॉल्ड एज मिल्क ऑफ लाइम. और इसको हम व्हाइट वॉश में या जो हम कलर करना हो घर में तो उसका हम यूज करते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट डज नॉट फॉर्म अ हाइड्राइड बाय डायरेक्ट हीटिंग विथ डाइहाइड्रोजन. तो हमें मालूम है कि मैग्नीशियम स्ट्रॉन्शियम और बेरियम तो कर पाए रहेंगे, ओनली BeH2 वही है जो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिएक्ट करके इसके हाइड्राइड बना रहे हैं, वो डायरेक्ट हाइड्रोजन के साथ नहीं यहां पे रिएक्ट कर पा रहा है. द फॉर्मूला ऑफ सोडा एस, सोडा एस यानी हम Na2CO3 ही हम बोलेंगे, तो उसको जो सोडा एस के लिए जैसे वॉशिंग सोडा है, वॉशिंग सोडा तो उसको Na2CO3 × 10H2O बोलेंगे. फिर उसको 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर चले जाएंगे तो वो जो 10 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर निकल जाएगा, जो बाकी रहेगा उसको हम क्या बोलेंगे, सोडा एस, राइट. इसको हम सोडा एस यहाँ पे हम बोल सकते हैं. फिर यहाँ पे दिया हुआ है कि सब्सटेंस विच गिव्स अ ब्रिक रेड फ्लेम, देखिए, एंड ब्रेक्स डाउन ऑन हीटिंग टू गिव ऑक्सीजन एंड ब्राउन गैस, तो वो तो कैल्शियम नाइट्रेट ही होगा, क्योंकि ब्रिक रेड कलर कौन दे पा रहा है, तो कि कैल्शियम दे रहा पा है, और कैल्शियम नाइट्रेट को हम जैसे हीट करेंगे तो वो कैल्शियम ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में चला जाएगा, और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का कलर क्या होता है, तो कि वो ब्राउन कलर गैस में है. 19th में हमें दिया गया है कि विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू अबाउट कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के बारे में कौन सा यहां पे स्टेटमेंट ट्रू है, इट इज यूज इन द प्रिपरेशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर, ये ट्रू है, यस डेफिनेटली ट्रू है, राइट. इट्स अ लाइट ब्लू सॉलिड, नो, ये तो व्हाइट कलर के होते हैं, इट डज नॉट प्रेजेंट डिसइंफेक्ट, होती है इसके डिसइंफेक्ट प्रॉपर्टीज, सीमेंट में भी वो मैन्युफैक्चर हो रहा है, मिस यूज हो रहा है. नंबर 20th में हमें यहां पे दिया गया है कि अ केमिकल ए यूज्ड फॉर द प्रिपरेशन ऑफ वॉशिंग सोडा टू रिकवर अमोनिया. When CO2 is bubbled through an aqueous solution of air, the solution turns milky, right? So it is used in white washing due to disinfectant nature. अभी ही हमें पूरा किया है CaOH2 की बात की है, तो उसका जो formula है वो CaOH2 का ही होगा, क्योंकि हमें मालूम है CaOH2 जो NH4Cl के साथ मिलके उसने recovery of ammonia की हुई है, फिर जो हमें lime water में से उसने pass किया हुआ है तो calcium carbonate में चला गया है, तो इस तरह से हम यहाँ पे ये ऑप्शंस दिखा सकते हैं. 21 नंबर में हमें दिया हुआ है कि डिहाइड्रेशन ऑफ हाइड्रेट्स ऑफ हैलाइड्स ऑफ कैल्शियम, यानी कैल्शियम हैलाइड्स के जो हाइड्रेट्स है उसका मुझे डिहाइड्रेशन करना है. बेरिलियम एंड स्ट्रोंशियम CaCl2 × 6H2O, इसमें भी ये BaCl2 × 2H2O और SrCl2 × 2H2O कैन बी अचीव्ड बाय हीटिंग.
This become wet on keeping in air. Which of the following statement is correct about this halide? अभी हम इसको फिर से यहाँ पे रखेंगे तो उसके बारे में, लेकिन चार ऑप्शन है, मैं अभी आपको बताता हूँ. यहाँ पे जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो है एक्ट एज ए डिहाइड्रेटिंग एजेंट, तो डेफिनेटली वो डिहाइड्रेटिंग एजेंट है क्योंकि वे फिर से वो पानी के साथ जुड़ेंगे. कैन एब्जॉर्ब मॉइस्चर फ्रॉम द एयर, श्योर ये हो ही सकता है. टेंडेंसी टू फॉर्म हाइड्रेट डिक्रीजिंग फ्रॉम कैल्शियम टू बेरियम, सही है. और ऑल ऑफ द अबव, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि क्लोराइड्स ऑफ अल्कलाइन अर्थ मेटल्स आर हाइड्रेटेड एंड दे आर हाइग्रोस्कोपिक, यानी पानी को खींच लेता है. तो आज के दिन में हमने ये भी देखा और अभी नेक्स्ट लेक्चर में हम वो एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर, यानी अभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गए लेकिन मोर देन वन करेक्ट आंसर वाले हो गए, वो हम नेक्स्ट सेशन से शुरू करेंगे. थैंक यू वेरी मच.